जंगल में टुनटुनी नाम की एक गरीब चिड़िया अपने पति बंटी कबूतर और अपनी छोटी सी बेटी मुनमुन चिड़िया के साथ रहा करती थी। एक दिन बंटी कबूतर सुंदरी नाम की कौवी के साथ शादी कर लेता है और उसे अपने साथ घर ले आता है। बंटी जी, ये कौन है? ये मेरी पत्नी है सुंदरी। तेरा अब इस घर में कोई काम नहीं है। एक तो दहेज में तूने कुछ भी नहीं दिया और ऊपर से तुझसे मैंने बेटा मांगा था और तूने बेटी को पैदा किया। चल जा, अब अपनी कलमुही बेटी को लेकर इस घर से निकल जा। बंटी जी आप ऐसा क्यों बोल रहे हो? अब मैं अपनी छोटी सी बच्ची को लेकर इस घने जंगल में अकेली कहाँ भटकूंगी? बंटी जी आप हमारे साथ ऐसा मत करो ना। अरे करमजली, कहीं जा मर, बस इस कलमुही को मेरी नजरों से दूर लेकर जा गई। अरे टुनटुनी चिड़िया, तुझे सुनाई नहीं देता क्या? एक बार बंटी जी ने तुझे यहाँ से जाने को बोल दिया ना, तो तू अपनी बेटी को लेकर यहाँ से चली जा। सुंदरी कौवी और बंटी कबूतर दोनों मिलकर टुनटुनी चिड़िया और उसकी छोटी सी बच्ची को घर से धक्के मार कर बाहर निकाल देते हैं। अब टुनटुनी चिड़िया के पास रहने का कोई ठिकाना नहीं था। वह अपनी छोटी सी बच्ची को लेकर एक बड़े से पेड़ के पास जाती है और वहीं एक छोटा सा घोंसला बनाकर रहने लगती है। अगली सुबह टुनटुनी चिड़िया से मिलने उसकी दोस्त लाडो चिड़िया आती है। बंटी जी ने मेरे साथ बिल्कुल अच्छा नहीं किया। अब मेरा और मेरी नन्ही सी बच्ची का क्या होगा? देखना लाडो, मैं उसे कभी माफ नहीं करूंगी। इतना बोलकर टुनटुनी चिड़िया फूट फूट कर रोने लगती है। कुछ देर बाद उसकी दोस्त लाडो वहाँ से चली जाती है। तब टुनटुनी चिड़िया अपनी छोटी सी बेटी मुनमुन को अपने साथ लेकर भोजन की तलाश में इधर उधर भटकने लगती है। मुनमुन बेटा, बहुत जोरों की भूख लगी है। क्या करूँ, कहाँ जाऊँ? मैं तो यहाँ किसी को जानती भी नहीं हूँ। आखिर किससे मदद मांगू मैं? हाँ माँ, मुझे भी बहुत जोरों की भूख लगी है। कुछ खाने को दो ना माँ, मैंने कल से कुछ भी नहीं खाया है माँ। तभी टुनटुनी चिड़िया की नजर कालू कौवे के समोसे के ठेले पर पड़ती है, तो वह उसके पास जाती है और उससे बोलती है, भैया अगर मेरे लायक कोई काम है तो बताओ ना, मैं कर देती हूँ। कल से मेरी बच्ची ने कुछ भी नहीं खाया है भैया, उसे बहुत जोरों की भूख लगी है। अरे चल भाग यहाँ से, मेरे पास तेरे लायक कोई काम नहीं है। सुबह से मेरा दिमाग खराब हो रखा है। एक तो समोसे बनाने वाली चिड़िया नहीं आई है अभी तक और अब ग्राहक भी आने वाले हैं। क्या तुझे समोसे बनाने आते हैं? अगर आते हैं तो मुझे कुल 500 समोसे बना के देने होंगे। ठीक है भैया, मैं अभी आपके 500 समोसे बनाकर दे देती हूँ। अब टुनटुनी चिड़िया अपनी बेटी मुनमुन चिड़िया के साथ मिलकर कालू कौवे के 500 समोसे बनाकर तैयार कर देती है। अरे वाह टुनटुनी चिड़िया, तू तो बहुत मेहनती है। ये ले तेरे मेहनत के पैसे, और हाँ ये समोसे भी रख, अपनी बेटी को खिला देना। भैया अगर आप बुरा ना मानो तो मैं एक बात कहूँ, आप मुझे अपनी दुकान पर कोई काम दे दो ना। अगर काम मिल जाएगा तो मुझे अपनी बच्ची को लेकर इधर उधर भटकना नहीं पड़ेगा भैया। टुनटुनी चिड़िया की बात सुनकर कालू कौवा टुनटुनी चिड़िया से कहता है, ठीक है टुनटुनी चिड़िया, तू मेहनती है इसलिए मैं तुझे काम दे रहा हूँ। सामने वाले बस स्टॉप पर बहुत सारे पक्षी बैठे रहते हैं, तो तू उन्हें समोसे बेचाया कर। इससे तुझे काम भी मिल जाएगा और मुझे मुनाफा भी हो जाएगा। अब टुनटुनी चिड़िया रोजाना ही अपनी बेटी मुनमुन चिड़िया के साथ बस स्टॉप पर समोसे बेचा करती है। समोसे ले लो, गर्मा गर्म समोसे ले लो। आओ कबूतरी बहन, बताओ कितने समोसे दे दो? अरे टुनटुनी चिड़िया, 4 समोसे दे दे मुझे, बड़े ही जोरों की भूख लगी है। हाँ, अब इसी तरह टुनटुनी चिड़िया अपनी बेटी मुनमुन चिड़िया के साथ मिलकर बस स्टॉप पर समोसे बेचा करती और अपनी जिंदगी खुशी खुशी बिताया करती। बंटी कबूतर की पत्नी टूनी चिड़िया ने कल ही एक बहुत ही प्यारी और मासूम सी चिड़िया को जन्म दिया। बंटी कबूतर जब भी उस चिड़िया को देखता उसका सर भारी हो जाता। वह अपनी चिंता अपनी पत्नी से ना छुपा सका और गुस्से में बोला, पहले से ही 4 बेटियां थी और अब ये आ गई। मैं ठहरा गरीब दिहाड़ी मजदूर, कैसे पालूंगा इन सभी को? बेचारी टूनी चिड़िया अपने हालात से मजबूर थी, इसलिए वह अपने पति को क्या ही बोलती। वह कभी अपने पति को देखती तो कभी उस मासूम सी चिड़िया को। एक दिन की बात है जब बंटी कबूतर अपनी टूटी फूटी झोपड़ी के बाहर बैठा हुआ था, तभी वहाँ एक अमीर कौवा सेठ आता है जिसका नाम कड़कनाथ था। अरे भाई, क्या तुम्हारे यहाँ किसी चिड़िया का जन्म हुआ है?
सेठ कड़कनाथ की बातों को सुनकर बंटी कबूतर उसे घूर घूर कर देखने लगा और चौंकते हुए बोला, चिड़िया, हाँ, कुछ दिन पहले ही मेरी पत्नी ने एक चिड़िया को जन्म दिया है, पर आपको कैसे पता? अरे भाई, ये सब बात भी भला छुपती है क्या? खैर छोड़ो, मैं निसंतान हूँ और तुम्हारी चिड़िया को गोद लेना चाहता हूँ। क्या तुम मुझे अपनी चिड़िया दोगे? बंटी कबूतर एक बार फिर उसे घूर घूर कर देखने